यार रॉकेट जलाना किसे पसंद नहीं है, लेकिन डर भी लगता है कहीं रॉकेट गलत डायरेक्शन में ना चला जाए। ये तो भैया जी एक बड़ा हादसा हो सकता है, इसलिए जनाब पेश है आपके लिए मशीन गन, जिसमें आप एक साथ 100 रॉकेट को लोड करके उन्हें एक साथ लॉन्च कर सकते हैं। इससे आपको आसमान में इस तरह का शानदार नजारा देखने को मिलता है। इस दिवाली आप भी अपने दोस्तों के साथ इस मशीन गन से तूफानी मस्ती कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जहां से आप 1500 से 2000 रुपए खर्च करके इसे परचेज कर सकते हैं। तो जल्दी से बताओ आप इस दिवाली पर क्या क्या करने वाले हो और कौन कौन से पटाखों से आप दहल का मचाने वाले हो, मुझे कमेंट करके जरूर से बताना।